सब्सक्राइब करें घर गृहस्थी चैनल को, ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन पर क्लिक करें मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। और दोस्तों, घर गृहस्थी में आज बारी है आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा शेयर करने की। तो जब सर्दी आ जाती है, आप कितना भी प्रोटेक्शन कर लें, सर्दी जुकाम खांसी ये सब हो ही जाता है। तो अगर आपको खांसी थोड़ी सी भी हो जाए तो आपकी एक प्रॉब्लम क्या होती है कि वैसे सारे दिन आपको खांसी आए या ना आए, जैसे ही आप सोने जाते हो, लेटते हो, आपको खांसी जरूर आती है। और बच्चों को अगर जैसे आपने सुलाया और खांसी आने लगती है, छोटा बच्चा है, गोदी का बच्चा है, या थोड़ा बड़ा हो या कोई भी हो, सबको आती है। पर बच्चों के साथ दिक्कत क्या है कि उनको खांसी जब आती है तो साथ में कफ उनके गले तक आ जाता है, उनको वॉमिट आ जाती है, सारा बिस्तर, बच्चों के कपड़े सब गंदे हो जाते हैं। तो जब मेरा बेटा छोटा था, मेरे साथ भी ये सारी कहानी बहुत बार हुई है कि आधी रात में पूरा घर मतलब गंदा हो गया, फर्श या बिस्तर और सब कुछ बदलना पड़ता था। और उस ठंड में बच्चे के कपड़े बदलना रात में 10 बजे 12 बजे तो और भी ज्यादा उसको नुकसान कर जाता था कि बच्चे को और ठंड लग जाएगी जब हम कपड़े उतारेंगे, बट हमें उतारना पड़ेगा क्योंकि उसको वॉमिट आ गई। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम मैंने भी काफी फेस की। तो एक नुस्खा मुझे मिला जो बहुत ही अच्छा काम करता है। पढ़ा तो मैंने इसको किसी आयुर्वेदिक किताब में बच्चों के लिए था, लेकिन मैंने अपने ऊपर, हस्बैंड के ऊपर, सब बड़ों के ऊपर भी अपनाया और इस सब के लिए काम करता है। तो बस एक चीज की आपको जरूरत है, देख लेते हैं क्या है और कैसे इसको अप्लाई करना है। तो दोस्तों, सोते समय आने वाली खांसी को रोकने के लिए सबसे पहली चीज जो हमें चाहिए, और यही एक चीज बस हमें चाहिए, वो है विक्स वेपोरम। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जिस भी बड़े या बच्चे जिस किसी को आप लगाने जा रहे हैं, ये विक्स नॉर्मली हम लगाते हैं इंसान की छाती पर या पीठ पर या नाक या गले में, वहां आपको लगाना है, आप लगाइए, नहीं लगाना है मत लगाइए। लेकिन खांसी रोकने के लिए आपको लगाना है इस विक्स को सबसे पहले तलवों में, और उसके बाद आपको एक और सावधानी ध्यान रखनी है। तो ये जो पैरों के तलवे होते हैं, यहाँ पे आप विक्स की अच्छे से मालिश कर दीजिए। तो मैं लगा देती हूँ। तो ये देखिए, हमने एक गुड अमाउंट में विक्स को ले लिया है और अब हम इसे तलवों में मल देंगे। पूरे तलवे में आप ध्यान से लगा दीजिए। कम है तो आप दोबारा ले सकते हैं, उंगलियों में भी लगाना है आपको। अब ये जो नुस्खा है वो काम कैसे करता है दोस्तों? ये नुस्खा इसलिए काम करता है क्योंकि साइंटिस्ट भी मानते हैं कि पैरों से हमें ठंड बैठ जाती है और विक्स जो है गर्मी देती है। तो जब तलवे गर्म रहते हैं तो आपको खांसी नहीं उठती, क्योंकि जब शरीर में ठंडक बढ़ती है, कफ बढ़ता है, तो खांसी आती है। तो सोते समय हमारा कफ बढ़ता है आयुर्वेद के हिसाब से, इसलिए हमें खांसी आती है। तो साइंटिस्ट भी इस चीज़ को मानते हैं कि अगर आप पैरों में विक्स लगाएं तो आपकी खांसी रुक सकती है। और ये नुस्खा मैं अपने बच्चे के लिए तब से अपना रही हूँ जब वो बहुत ही छोटा बच्चा था, और ये बहुत इफेक्टिव है, आप ज़रूर अपनाएं। अब विक्स लगा देने के बाद आपको क्या करना है, आपको इस तरह से एक सॉक्स की ज़रूरत है। आपके पास कॉटन, नायलॉन, जो भी सॉक्स अवेलेबल है आप ले लें। रात में पहन रहे हैं, कॉटन हो तो अच्छा है, वरना जो अवेलेबल हो ले लें। अब आपको तुरंत ही अपने बच्चे को या बड़े जो भी है सॉक्स पहना देना है। तो फटाफट से विक्स की हमने मसाज करी, सिर्फ तलवों पे, ऊपर लगाने की ज़रूरत नहीं है, और झटपट से आप सॉक्स को पहना दीजिए बस। और ये काम आपको बिल्कुल सोते समय करना है ताकि आपके पैर ठंडाए ना। विक्स लगाया, सॉक्स पहनाया और तुरंत रज़ाई से आप कवर कर दें और बच्चे को सुला दें, या लेटा है जो भी इंसान, वो तुरंत रज़ाई से अपने पैर को, कंबल से अपने पैर को कवर कर ले, ताकि ये जो गर्मी है बाहर ना जाए और आपके पैर गर्म रहें। और इस नुस्खे को लगाने के बाद सिर्फ 2 से 3 मिनट के बाद ही आप देखिएगा आपको खांसी आना बिल्कुल बंद हो जाएगी। अगर बहुत ज़्यादा खांसी है तो विक्स थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में लगाइए, क्योंकि वही हमारे पैरों को गर्म रखने का और शरीर को गर्मी देने का काम कर रही है। शायद आपको नुस्खे में ताज्जुब लग रहा होगा कि पैरों से हमारे गले या नाक में जुकाम और खांसी का क्या संबंध, लेकिन एक बार ट्राई करिए और उसके बाद कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर लिखेंगे। अगर आपको फ़ायदा होगा तो आप वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। ये बड़ा सिंपल और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नुस्खा है। अच्छे नुस्खों से खांसी नहीं रुकती, पर इससे तुरंत रुक जाती है। वीडियो का नीचे का लाइक बटन हिट कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।